One of the top contenders, C.P. Joshi, who was also Rajasthan BJP chief, has made it clear that he is not in the CM race. Will the party leadership go in for a Mahila Mukhya Mantri this time around? Vasundhara Raja has already declared that she will toe the party line. Other names doing the rounds in Rajasthan are that of Diya Kumari's Gajendra Shekhawat, Kirori Lal Meena and Bhajan Lal Sharma. The BJP picked Vishnu Deo Sai, who was a tribal face in Chhattisgarh, OBC face Dr. Mohan Yadav in Madhya Pradesh. What will be the BJP caste arithmetic bring in Rajasthan is still a big question here. It's D-Day in Rajasthan, and everybody from political corridors to the common men, they are excited to know that who will become the next chief minister of Rajasthan. We are standing outside BJP headquarters in Jaipur, which is capital of Rajasthan. My camera person Nikhil is showing you that preparations has already begun. At 4 p.m., Rajnath Singh and the two co-observers will talk to all the candidates who won on December 3. You can also see that tents, BJP flags and balloons. The entire office has been decorated with lights, with colors and with saffron flags. Cutouts of C.P. Joshi has been placed. He is also one of the top contenders in the fray to become chief minister. People have posters like Modi Sang Rajasthan. So it is interesting to know that who will hold the top post in state. With camera person Nikhil Sharma from Jaipur, Jay Kishan Sharma, India Today. क्या कुछ रूपरेखा रहेगी, कब तक सीएम मिल जाएगा? विधायक दल की बैठक आज है, माननीय पर्यवेक्षक आज पहुंच जाएंगे दिन में, उसके बाद बैठक होगी और शाम को 5 बजे तक सारी स्थितियां स्पष्ट हो जाएगी। किसका सीएम बनने लग रहा है आपको? 5 बजे ध्यान में आ जाएगा। आप भी बन सकते हैं? नहीं, मैं इस रेस में नहीं हूँ। ये भारतीय जनता पार्टी है जो अंतिम किनारे पर बैठा व्यक्ति उसको भी ऊपर उठा करके उच्च पदों पर बिठाती है, तो ऐसे चौंकाने वाला निर्णय हो सकते हैं पार्टी के। निर्णय आपके सामने है, छत्तीसगढ़ में क्या निर्णय हुआ, मध्य प्रदेश में क्या हुआ और यहाँ क्या होने वाला है, वो आप भी जान रहे हैं और हम भी जान रहे हैं। चौंकाने वाला ही होगा, चौंकाने वाला ही। देखिए, राजनीति संभावनाओं का खेल है, परंतु ये बात सही है कि विधायक दल आज साय 4 बजे तय करेगा राजस्थान किसके हाथ में होगा और इसका निर्णय करेंगे दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता, जिनके चेहरे पर, जिनके नाम पर, जिनके नीतियों के आधार पर राजस्थान की जनता ने डबल इंजन की सरकार को जनादेश दिया है। All right, the big question is whether Vasundhara Raja get an opportunity again in the state of Rajasthan. So what really is working in favor of Vasundhara Raja? Let's take a look. She undoubtedly is the most popular and acceptable BJP leader in the state. Capability to run a stable government with a thin majority, however, was not projected as the CM face. The other contenders here, Baba Balaknath, his name too, in fact, is doing the rounds. Diya Kumari Rajput, also the fact that she is a woman, and there is a lot of speculation about the party choosing a woman this time around to lead the government in the state of Rajasthan. Gajendra Shekhawat and Bhajan Lal Sharma, who is in fact the general secretary of the BJP in the state of Rajasthan, and Kirori Lal Meena. These are the names that are doing the rounds. However, it remains to be seen whether the BJP once again springs a surprise on us. Sharad Kumar is joining us live from the BJP headquarters in Jaipur. Sharad, स्पेक्यूलेट करना इस समय ऐसा लगता है कि सिर्फ बीजेपी में दो लोगों को पता है कि उनके उनका चॉइस क्या रहेगा। मध्य प्रदेश में हमने जैसा देखा, कई सारे नाम चल रहे थे लेकिन जो चूज हुए मोहन यादव, उनका नाम चला ही नहीं था। क्या राजस्थान में भी ये एक्सपेक्टेड है या एक वुमन लीडर के साथ बीजेपी जाएगी? इसमें दिया कुमारी का भी नाम आ रहा है, आप अपने सोर्सेस से क्या पिक कर रहे हैं? देखिए, मोहन यादव का जब से कल से नाम आया है और लोगों ने जितने बड़े बड़े नाम चल रहे थे उनको हटाकर जो नेपथ्य में थे, जो पीछे थे, जो बैक में थे, वो नाम चलाने शुरू कर दिए हैं। यहाँ निर्वाचित विधायक दल की बैठक, सपने नहीं हकीकत बुनते, तभी तो सब मोदी को चुनते हैं। मगर मोदी किसको चुनेंगे, ये बड़ा सवाल है। देखिए, मैं दृश्य को देखते रहे ये और बताते रहता हूं कि भोपाल में जिस तरह से नारेबाजी हुई थी समर्थकों की, उसे देखते हुए पूरे रास्ते को बंद कर दिया गया है। विधायक आ रहे हैं, उनके कार्यकर्ताओं को वहीं रोक दिया जा रहा है। अभी अभी जब हम आपसे जुड़े हुए थे तो वसुंधरा राजे के समर्थक तीनों विधायक पहुंचे हैं एक साथ, प्रताप सिंह सिंघवी, कालीचरण सराफ और पुष्पेंद्र सिंह रणावत। यही तीन एकमात्र ऐसे विधायक रहे जिन्होंने कुछ नहीं बोला, यानी कि बहुत कुछ
अभी भी वसुंधरा राजे के खेमे में चल रहा है। 11 बजे बुलाया गया था, 12:15 बजे का वक्त हो गया है, 1 बजे तक सबको पहुंचना है, मगर वसुंधरा राजे अब तक बीजेपी दफ्तर नहीं आई है। कहा जा रहा है कि वो होटल में जाएंगी, ललित होटल में राजनाथ सिंह से मिलने, जो 1:05 पर दिल्ली से उड़ेंगे और 1:45 में जयपुर पहुंचेगा। अब नाम पूछ रही है, देखिए नाम में दिया कुमारी का नाम चल रहा था, क्योंकि कहा जा रहा कि वहां आदिवासी हो गए, यहां ओबीसी हो गए मध्य प्रदेश में, तो यहां कोई अगड़ी जाति या दलित, दो कैटेगरी बची हुई है। अगड़ी जातियों में दिया कुमारी का नाम चल रहा था, दलित में अनीता बधेल का नाम चल रहा है, जो सुबह से मिल नहीं रही है, सभी लोग उनको खोज रहे हैं। वो सरस्वती शिशु मंदिर में पढ़ाती थी, 5 बार की विधायक है, अजमेर की सभापति रही है और 1 बार की मंत्री रही है। इसके अलावा एक ब्राह्मण नाम का भी चर्चा है, तो उसमें भजन लाल का नाम आ रहा है, भजन लाल शर्मा का। तो ये स्पेकुलेशन इसलिए लगाए जा रहे हैं कि जो बड़े बड़े नाम हम चला रहे थे पिछले 7-8 दिनों से, जैसे ही मोहन यादव का नाम आया है वो सारे नाम पीछे चले गए हैं, और लोग चौंकाने वाले नाम, सभी 115 में से कौन कौन हो सकते हैं, कुछ विधायक आए उनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। विधायक जी भाईसाहब बहुत बहुत बधाई आपको। विधायक जी आप लोग किसको देखना चाहते हैं मुख्यमंत्री? बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद सबका, खूब धन्यवाद सबको, धन्यवाद बहुत आपका नाम भी चल रहा है जोगाराम जी, बहुत बहुत धन्यवाद सबको, खूब धन्यवाद सभी को, खूब धन्यवाद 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 बहुत बहुत धन्यवाद सुंदर राजे को लेकर क्या लगता है आप सबको? धन्यवाद राजे से मिलने गए थे क्या? सबको बहुत बहुत धन्यवाद। ये जोगाराम पटेल हैं, देखिए इस तरह से विधायक एक एक आ रहे हैं, और अभी जो वसुंधरा राजे के समर्थक विधायक आ रहे हैं, जो उनके यहाँ बैठे हुए थे, वो ज्यादा मुंह नहीं खोल रहे हैं। बाकी के जो विधायक आ रहे हैं वो सारे कह रहे हैं कि हमारा कमल का फूल है, जिसे मोदी जी चाहेंगे वही बनेगा। मुझे लगा कहानी में पेंच तो है अभी, मगर वो पेंच वसुंधरा राजे कितना दिखाती है, कितना निकालती है, या फिर ये सारे स्पेकुलेशन अफवाह है, वो आराम से आके यहाँ बैठ जाएंगी। और जिस तरह से रमन सिंह ने नाम लिया था विष्णु देव साय का, और जिस तरह से शिवराज सिंह ने सिर पे हाथ रख का आशीर्वाद दिया था मोहन यादव, क्या ये दोनों काम करती है वसुंधरा राजे, या फिर किसी तीसरे तरीके से आशीर्वाद देती है या फिर नहीं देती है, इन सारी चीजों पर सबका ध्यान वही है। दो चीजों पर चर्चा हो रही है, मोदी के पसंद कौन है, तो अगड़ी जातियों में दिया कुमारी का नाम चल रहा है, उसके अलावा अनीता बधेल का नाम चल रहा है, भजन लाल शर्मा का नाम चल रहा है, संजय शर्मा एक अलवर शहर से 2 बार के विधायक, उनका नाम भी चल रहा है, और वसुंधरा राजे क्या करेंगी, इन चीजों पर यहाँ पर जयपुर में चर्चा चल रही है। और यही मैं दिखाना चाह रहा था आपको कि आप देखिए दूर दूर तक कहीं भी आपको कोई भी पार्टी का कार्यकर्ता नहीं मिलेगा। We'll keep coming back to you for more on that, Sharad getting us all the details of what really is expected by this evening today, when a final call is going to be taken and who then gets the opportunity to lead the government in the state of Rajasthan.